जाता हूँ। मैं किसी से नहीं डरता, पापा से भी नहीं डरता, टीचर से भी नहीं डरता, घोड़ों से भी नहीं डरता। सिर्फ रात में पानी पीने के लिए भैया को साथ लेके जाता हूँ। मैंने सुना है कि रात में पीपल के पेड़ के यहाँ चुड़ैल आती है और 8 साल के बच्चे को उठा के लेके जाती है। मुझे डर नहीं लगता, मुझे कोई डर भी नहीं लगता, मुझे कोई डर नहीं लगता। आई स्वेयर।